तुम्हें हिचकी क्यों आती है और क्या कोई तुम्हें याद कर रहा होता है? सच थोड़ा अलग है। हिचकी तब आती है जब तुम्हारा डायफ्राम, जो तुम्हारी ब्रीदिंग कंट्रोल करता है, अचानक स्पैज्म करता है। इसके साथ ही तुम्हारी वोकल कॉर्ड्स जल्दी से बंद हो जाती है और हिक साउंड निकलता है। ज्यादा फास्ट खाना या कोल्ड ड्रिंक या सडन एक्साइटमेंट भी इसका रीजन हो सकता है। मतलब कोई तुम्हें याद करे या ना करे, तुम्हारा बॉडी डेफिनेटली रिएक्ट कर रहा होता है। अब बताओ, तुम्हारी हिचकी सबसे ज्यादा कब आती है? कमेंट्स में लिखो। और रुको रुको ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करो जो तुम्हें और स्मार्ट बनाएगा। और लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्त के साथ।